साकिब अल हसन। आज हमारे साथ पेशेंट हैं जो कि जम्मू कश्मीर से हमारे पास आए हैं। इनको दिक्कत है L4 L5 L5S1 डिस्क स्लिप की, और इन्होंने एक बार सर्जरी भी करा ली है। अभी जानते हैं इनसे कि इनकी परेशानी क्या थी और आफ्टर ट्रीटमेंट अब ये कैसे हैं। मैं जम्मू कश्मीर का रहने वाला हूँ। मैं यहाँ पे आया था ट्रीटमेंट कराने के लिए। अभी इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मुझे सर्जरी के लिए बोला गया था तो मैंने सर्जरी नहीं कराई, यहाँ पे आया तो अभी बिल्कुल ठीक ठाक हो गया हूँ। चल फिर सकता हूँ, नहीं तो मैं पहले चल ही नहीं सकता था। चलने में बहुत दिक्कत थी। मेरी दाएं टांग जो थी वो बिल्कुल काम नहीं